ਹੇ ਪਿਆਰੇ ਸਹਿਦ ਖਾਨ ਜੀਓ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਪੇਸ਼ ਜੀ, ਹੀਰੇ ਜੜਤ ਚੱਕਰੀ ਅਤੇ ਉੱਚੀ ਕਲਗੀ ਮੋਤੀਆਂ ਦੇ ਗੁੱਛਿਆਂ ਸਹਿ ਸਜਾ ਕੇ ਸਨਦਬੱਧ ਹੋ ਕੇ ਜਿਵੇਂ ਪੂਰਨ ਵੀਰਤਾ ਨਾਲ ਧਰਮ ਯੁੱਧ ਲੜਦੇ ਹਨ, ਤਿਵੇਂ ਗੁਰੂ ਪੇਸ਼ ਜੀ ਬਿਨਾਂ ਹੋਰ ਕੋਈ ਵੀ ਆਪਣੇ ਮਰੀਦਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਲਈ ਆਪ ਸਭ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਹੋ ਕੇ ਧਰਮ ਜੰਗ ਨਹੀਂ ਲੜਿਆ। ਸਤਿਯੁਗ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਚ ਗੁਰਾਂ ਦੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਅਤੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਪਰਮਕਾਰਾਂ ਦੇ ਤੁਲ ਹੋਰ ਕੋਈ ਵੀ ਦਿਸਣ ਵਿਚ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਗੱਲਾਂ ਕਹਿਣ ਸੁਣਨ ਦੀ ਬਜਾਏ ਜੋ ਸੁੰਦਰ ਪਾਕ ਨੂਰੀ ਮਹਾਂਵਿਸਮਾਦ ਸੱਚੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨੇ ਹਨ, ਇਸ ਦੀ ਲੱਖਾਂ ਮਣਾ ਮਹਾਨਤਾ ਹੈ। ਜਾਹਰ ਪੀਰ ਜਾਗਰ ਤੋਂ ਗੋਰ ਬਾਬਾ ਪਰਮ ਪੂਜਨੀਕ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਜਦੋਂ ਸੁੰਦਰ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰੇਗਾ, ਅਕਸਮਤ ਰਹੀ ਗੁੰਗਾ ਬਾਵਰਾ ਪਿੰਗਲਾ ਬੋਰਾ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ। ਜਥਾ ਕਬੀਰ ਗੁੰਗਾ ਹੁਆ ਬਾਵਰਾ ਬਹਰਾ ਹੁਆ ਕਾਨ ਪਾਵੋ ਤੇ ਪਿੰਗੋਲ ਭਇਆ ਮਾਰਿਆ ਸਾਤੇ ਗੁਰਬਾਨ। ਕਬੀਰ ਸਾਤੇ ਗੁਰ ਸੂਰ ਮੇ ਵਾਹਿਆ ਬਾਨ ਨੂੰ ਜੋ ਏਕ ਲਾਗਤ ਹੀ ਭੂਏ ਗੇਰੇ ਪਰਿਆ ਪਰਾ ਕਰੇਜੇ ਛੇ ਕੋ ਦਾਸਨ ਦਾਸ ਗਰੀਬ ਰੋਮ ਰੋਮ ਕਰਕੇ ਐਸੇ ਗੁਰੂ ਪੀਰ ਜਾਹਰ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਪੀਰ ਗੁਰੂ ਪ੍ਰੇਸ਼ਰ ਜੀ ਤੋਂ ਬਲਿਹਾਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਲਾਖ ਜਿਹਵਾ ਦੁਆਰਾ ਸੱਚੇ ਚਰਨ ਕਮਲਾਂ ਨੂੰ ਚੜਦਾ ਹੈ। ਸੈਦ ਖਾਂ ਜ਼ਾਲਮ ਰੰਗ ਦੇ ਪਾਸ ਸਵਾ ਲੱਖ ਦਾ ਜਰਨੈਲ ਸੀ, ਆਪਣੇ ਜੀਜੇ ਪੂਰਨ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਜੀ ਦੁਆਰਾ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਪਰਮ ਪੂਜਨੀਕ ਸੱਚੇ ਚਰਨ ਕਮਲਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੇਮ ਤਾਂ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਪਰ ਸਰਕਾਰੀ ਅਹੁਦੇ ਤੇ ਹੋਣੇ ਕਰਕੇ ਪਰਮ ਪੂਜਨੀਕ ਸੱਚੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਪਾਸ ਜਾਣੋ ਸੰਕੋਚਦਾ ਸੀ। ਮਹਾਂ ਪਾਪੀ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਨਿਹੱਕ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਪਰਮ ਪੂਜਨੀਕ ਪਿਤਾ ਜੀ ਦੀ ਸ਼ਹੀਦੀ ਤੋਂ ਮਗਰੋਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਦਬਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਪੂਰਨ ਵੀਰਾ ਸਹਿਤ ਨਿਰਭਉ ਅਵਸਥਾ ਚ ਦੁਪਹਿਰ ਦੇ ਸੂਰਜ ਵਾਂਗ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਰਹੇ ਹਨ। ਨਵੋਂ ਸੂਰਜ ਸੂਰਜੇ ਨਵੋਂ ਚੰਦਰ ਚੰਦਰੇ ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਨ ਜਾ ਕੇ ਇਕ ਵਾਰ ਸੁੰਦਰ ਵੀਰ ਅਸੀਂ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਵੀਰ ਰਸੀ ਪ੍ਰਚਾਰ ਸੁਣਦਾ ਹੈ ਮੁੜ ਕੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਗੁਰੂ ਪ੍ਰੇਸ਼ਰ ਜੀ ਦਾ ਮੁਰੀਦ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਆਪਣਾ ਸੀਸ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਤੋਂ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਦਾ ਜਰਨੈਲ ਸੈਦ ਬੇਗ ਗੁਰੂ ਜੀ ਤੇ ਚੜ ਕੇ ਗਿਆ, ਉਲਟ ਕੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਮੁਰੀਦ ਬਣ ਕੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਪੱਖ ਚ ਲੜਿਆ। ਗੁਰੂ ਪ੍ਰੇਸ਼ਰ ਜੀ ਮੁਰਦਿਆਂ ਚ ਨਵੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਦਿੰਦੇ ਹਨ, ਆਪਣੀ ਵੀਰਸੀ ਬਾਣੀ ਲਿਖ ਰਹੇ ਹਨ ਜਿਸ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਲੱਖਾਂ ਡਰਪੋਕ ਨਿਰਭਉ ਕਿਹਰੀ ਸ਼ੇਰ ਬਣ ਚੁੱਕੇ ਹਨ। ਮਹਾਂ ਪਾਪੀ ਔਰੰਗੇ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਹੋਰ ਜਰਨੈਲ ਤੇ ਪਹਾੜੀ ਰਾਜੇ ਬਾਰ ਬਾਰ ਗੁਰੂ ਪ੍ਰੇਸ਼ਰ ਜੀ ਤੇ ਚਾੜ ਕੇ ਭੇਜੇ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੈਦ ਖਾਂ ਜੀ ਨੂੰ ਵੀ ਭੇਜਿਆ ਸੀ। ਸੈਦ ਖਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਵਿਚ ਚੋਜੀ ਮੇਰੇ ਗੋਵਿੰਦਾ ਚੋਜੀ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰਿਆ ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਮੇਰਾ ਚੋਜੀ ਜੀਓ ਦੇ ਮਹਾਂ ਬਸਮਾਦ ਨੂਰੀ ਸੱਚੇ ਸੁੱਚੇ ਉੱਚੇ ਸੁੰਦਰ ਦਰਸ਼ਨਾਂ ਦੀ ਉਮੰਗ ਸੀ। ਸਤਾਰਾਂ ਫੱਗਣ 1759 ਬਿਕਵੀ ਨੂੰ ਸ੍ਰੀ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਚੜ ਕੇ ਆਇਆ। ਅੰਗ 578 ਦੋਹਾਂ ਤਰਫਾਂ ਤੋਂ ਜੰਗ ਮੁਸਾਫੇ ਧੌਂਸੇ ਵੱਜੇ। ਜਥਾ ਜੰਗ ਮੁਸਾਫਾ ਵੱਜਿਆ ਰਣ ਕੁਰੇ ਨਗਾਰੇ ਚਾਵਲੇ ਰਣ ਦੇਖੇ ਸੂਰੇ ਚਿਤ ਉਲਾਸ ਯੋਧਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀਰ ਅਸੀਂ ਉਤਸ਼ਾਹ ਸਹਿਤ ਲਾਲੀਆਂ ਚੜੀਆਂ ਆਮੋ ਸਾਹਮਣੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਜੰਗ ਚ ਯੋਧੇ ਗੱਜਣ ਲੱਗੇ ਤੀਰ ਗੋਲੀ ਗੋਲੇ ਚੱਲਣ ਲੱਗੇ ਭਿਆਨਕ ਜੰਗ ਮੱਚ ਉੱਠਿਆ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਚੜ ਕੇ ਆਏ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਬੇਗ ਜੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਮਰੀਦ ਬਣ ਚੁੱਕੇ ਸਨ। ਇਸ ਯੋਧੇ ਨੇ ਪਹਾੜੀ ਰਾਜੇ ਹਰੀ ਚੰਦ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਸੀ। ਵੈਰੀ ਦੀਨ ਬੇਗ ਨੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਮਰੀਦ ਸਹਿਦ ਬੇਗ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ।
धरती खून नाल रंगी गई। गुरु महाराज जी दा जोधा मेमू खान पठान मजदे जंग च बड़ी ही बहादुरी नाल योध्या नूं ललकार के सुटी जांदा सी। प्रेमी सैद खां ने दिल च गुरु प्रेसर जी दे सुंदर दर्शनां दी शुभ इच्छा कीती। मेरा अंतरजामी हारे राया जेकर अल्लाह पाक सरूप हन तक्ष मात्र नीले ते सवार हो के दर्शन बख्शन। गुरु प्रेसर जी ने अपने प्रेमी जी दे दिल दी जान के सचे दर्शन बख्शे जिन्हां बारे कहा है रोम रोम कोट ब्रह्मांड को निवास जासो मानस अवतार धारे दारसो दिखाए हैं। राजन के राजा महाराजन के महाराजा सुपात साहो साहा पात साहेबो सज्जानो सच्चा पात साहो सिर साहा दै साहो राजान राज पानान पान गुणगान उदार महिमा अपार अचल मूरते अनुभव प्रकाश। पूर्ण गुरु जी नीले ते सवार जंगी पेंतरा कढ़दियां दर्शन दे रहे हन। कोट सूरजां दे प्रकाशक जोवन के जाल हो के काल हो के काल हो के सतरन के सूल हो के मित्रन के प्राण हो। आते प्रीतम मन मोहना कड़ सोहना प्राण अधारा राम सुंदर शोभा लाल गोपाल दयाल की अपर अपारा राम। पार ब्रह्म सच निरा नूरो नूर बी रस भक्ति रस शांत रस अल्लाह पाक जी दे महाबसमाल सुंदर दर्शन करके तन मन निहाल हो गया। जसा अंदर सच्चा ने हो लाया प्रीतम अपने तानु मानो होए निहालु जा गोरो देखा सामने सतगुर दर्शने अगने निवारी सतगुर भेटत हो मैं मारी दर्शनु देखत दोख नसे दर्शन देखत ही सुध की ना सुध रही बुद्ध की ना बुद्ध रही मत मैं ना मत है। गुरु पेशर जी ने प्रेम भावना जान के गज के कहा बहादुर सैद खां जी सावधान होवो शस्त्र संभालो अपने मालक दा लून हलाल करो यथा खादे लून गुलाम होए पीहे पानी ढोवे लून खाए कारे चाकरी रन टोको टोको होवे लून खाए ती पुत होए सब लज्जा धोवे लून वनोटा खाए कै हाथ जोड़े खड़ोवे वाट वटाऊ लून खाए गुण कंठे परोवे लून हरामी गुनहगार मारे जनम बिगोवे। ए सुन के मैं दीवाना भया अतीत अनुसार दवाना मस्ताना बोरा हो के सलाम कीती। अंग 579 हरन भरन जाका नेत्र फोरो नानक नदरी नदरे निहाल कृपा कटाखे अवलोकन कीनो दास का दुख बिदारियो दीदने दीदार साहेब काछो नहीं इसका मोल अनुसार। आप जी दे परम मनोहर महाबसमाल सुंदर शीले नेत्रा दा वार हो चुका है। चुक चुक के सलाम कर दिया प्रेम जल नाल नेत्र भर आए बेवस हो के बोले खुदा आयद पाव खुदा जी आए हन खुदा जी आए हन दासन दास मुर्दे नू जवा रहे हन दौड़ के रकाब च पाए चरण कमल नाल अपना मस्तक लाया। सतगुरु सच्चे पातशाह जी ने अपने प्रेमी जी दे सिर ते अपना हस्त कमल रख दिता यथा चाहे कहा परवाह काहू की जा कै बसीस त
तरियो गोरे हाथो कृपा दृष्टि ते धार सिर हाथा तत्सिन सेवक कीने महासनाथा तरसो पया मिहराम ते हुई साते गुरु सज्जानो मिलिया अनुसार गुरु पेशे जी दी अमित मेहर होई लूनु सच्चा नाम प्रवेश हो गया पूर्ण वैराग ही वैराग हो गया वाहिगुरु सच्चे पाशा जी दे अल्पतो महावसमाद तेज बीरसी शांतरा सुंदर दर्शना ने लू लू ठंडा ठार कर दिता अंदर जाप होने लगा महावसमाद चज रंग च जरनैली त्याग के सतगुरु साहब जी दे दल च चले गए बोले सो निहाल सत श्री अकाल सतगुरु महाराज साहब जी इन्हां दर्शन बख्श के बड़ी फुरती तेजी नाल अपने दल विच आ गए चढ़ के आए तुरक सरदार हैरान रह गए वे सतगुरु साहब जी ने एक ही कौतुक वरताया है साडा जरनैल ही मुरीद बन गया है जंग जारी रहा सतगुरु साहब जी दी आग्या पा के कांगड़े दे उपर वार पहाड़ां जाके रात दिन बंदगी करन लगा ए खबर सत्कार योग पीर बाबा बुद्ध शाह ते उन्हां दे घरों सन्मान योग नसीरा जी नूं पहुंची सुन के गद गद निहालो निहाल बहुत बहुत ही प्रसन्न होए कुछ समय मगरों सैद खान जी ने श्री दमदमा साहब जी आ के सुंदर दर्शन कीते अते प्रसन्नता लई सो गुरु परिषद जी कृपा परे रसीले नेत्र नाल तक के एक निमख च चढ़ के आए दशमन नूं निहाल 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 कर दिंदे हन चूजी प्रीतम जी ऐसे दाते हन जा जिन्हां दा एक वार नेत्र फोरो फरकन जीव दे समूह पापा नूं हरन नाश करन वाला है समूह पापा नूं नाश करके चढ़ के आए दुश्मन नूं पी सब गुण ब्रह्मण रस सहित अपने सब सच्चे नूरी इलाही सुंदर दर्शना नाल भरन वाला है जी आनंद रूप मंगल साध जा कै सर्व थो को सुनी है कारे ता कै जिन्ना सतगुरु साहिबान जी दे स्वरूप विच सदा आनंद मंगल खुशियां ही खुशियां भारी खुशियां हन यथा हरख अनंत सोग नहीं बिया सो कारो गोरे नानक कौ दिया बेगमपुरा शहर को नाओ दुख अंदोह नहीं तेह ठाओ ना तस्वीश खराजो ना मालो खौफो ना खता ना तरसो जवालो अब मोहे खूब बतन गह पाई उहां खैरे सदा मेरे भाई रहाओ कायमो दायमो सदा पात साही दोम न सेम एक सो आही आबादानो सदा मशहूर उहां गनी बसहे मामूर त्यों त्यों सैल करहे ज्यों पावे महर महल ना कोट गावे कह रविदास खलास चमारा जो हम सहरी सो मी तो हमारा तातिना दे कारे ससंगो जी कारे कोट ब्रह्म दे पसारे कारे निर्गुण ब्रह्म जी च धर्म अर्थ काम मोख प्रेम पदार्थ नाम पदार्थ ज्ञान पदार्थ मुक्त पदार्थ संसारी खान पीन दे पदार्थ आदि सारे थोक पदार्थ सुनी है सुनी दे हन यथा जा कै कारे सर्व निदान सर्व निदान जा की दृष्टि माहे सतगुर विच नाम निदान है कर्म प्राप्त होवे
लाल रतन जाका कछु न मोल, परे भंडार अखूट अतोल। अंग 580 राज मह राजो, जोग मह जोगी। राजा राजे नु मार के राज खोह लेंदा है, दुनियावी राज कुर्सी दे लालच करके बेअंत ही जीव मरे हन, हुन पी मर रहे हन। राज विषय पदार्थ धन करके कदे भी तृप्ति नहीं, सगों भुखो वधदी ही है। यथा राजा राज न तृप्तया, सैर परे किसको। हे वाहिगुरु महला चौथा जी, जह जोते स्वरूपी जोते संग समावे अनुसार, आप जी दे राज सर्वव्यापी महा विस्माद, प्रकाश अजपा जाप निर्गुण प्रकाश मह विच अराजो, निर्गुण प्रकाश ही आप जी दा अराजो है, जिस विच पूर्ण प्रेम संतोख खिमा हलीमी आद सर्वव्यापी महाविस्माद अंत कलावान अनंत सब गुण हन। यथा सब सुखाली उठिया, एहो हुआ हलीमी राजो जियो। महाविस्माद निर्गुण ब्रह्म जी अपने प्रकाश ही प्रकाश मह विच आप जोग जुड़े हुए जोगी हन। यथा जब अपन आप आपे पार ब्रह्म, जब निर्गुण प्रभ सहज सुपाए, राज मह राज दूजार्थ, हमरा राजा नू सदा सलामत, ताको सगल कटा जासो गायो, को हारे समान नहीं राजा। राजन के राजा महाराजन के महाराजा अनुसार, परम पूजनीय धन वाहिगुरु सच्चे सतगुरु श्री गुरु अर्जन देव साहिब सच्चे पातशाह जी, गुरसिखां दे मना इंद्रियां ते राज हो रहा है। जिवें राजा सिंघासन ते बैठदा है, तिवें परम पूजनीय सच्चे सतगुरु साहिब जी गुरता सिंघासन अथवा अपने प्रेमी दे हिरदे रूपी सिंघासन ते बैठदे हन। जिवें धर्मी राजा प्रजा नूं धन पदार्थ दे के जालम तो रक्षा करके सुख दिंदा है, तिवें गुरु परमेश्वर जी अपने प्यारे सिखां नूं दूध पूत सब पदार्थ बख्शदे हन। साते गोरो सिख कौ नाम धानु दे अनुसार, नाम गुरशब्द अमृत कथा कीर्तन दे के आत्म तृप्ति करके तृप्त करके काम क्रोध जमा वैरिया विरोधी जिया तो रखिया करदे हन। अंग 581 गुरु परमेश्वर जी दा ऐसा महाविस्माद ब्रह्मानंद सुख देन वाला राज मह विच श्रोमणी राज है, जिस राज च राणा रंक दी बराबरी है जी। जैसा तैसा रंग को तैसा राजानु, गुर प्रसाद नानक समदृष्टा। राणा रंक बराबरी पैरी पवना जग वरताया, अनसार गुरु पेशर गुरसेवक जी दी पूर्ण अगम महाविस्माद ब्रह्म दृष्टि च तैसा कंगाल तैसा ही राजान राज है, पाव रंक दी निंदा करके नफरत नहीं कर दे, राजां दे राजे दी खुशामद सिफत नहीं कर दे, दोहां नूं गुरबाणी साहिब जी बख्श के निहाल करदे हन। जैसा कबीर दावै दाजां नूं हो तो है, निरदावै रहै निसंक, जो जानो निरदावै रहै सो गनै इंदर सो रंक। राणा रंक बराबरी
पैरी पवना जागे वरताया जोग महे जोगी उबड़ी देख बैठ के पूर्ण महाबसमाल व्यापक ब्रह्म महे विच जोग जुड़े हो जोगी हन तप मह तपीसारो गृहस्थ मह भोगी चित दी एकाग्रता रूपी तापो ता के तप चित दी एकाग्रता मह विच तपीसारो तपियां दे राजे हन अथवा जालमां दे कोर भयानक अत्याचार जुलम करन तो उबली देख च बैठन तत्ते रेते ते बैठन रूपी तप ता के तती तवी ते खंड रूपी तापो मह विच तपीसारो तपियां दे ईसर राजे हन गृहस्थ मह विच नरले प्रेम दिया ब्रह्मा नदरास भोगण वाले भोगी हन भावे आप जी दे सहबजादे महला सेवा जी हन पर आप जी सगल सांगे आत्म उदासो अवस्था कमाउंदिया गृहस्थ च कवल वांग सदा निर्लेप हन जथा ब्रह्म ज्ञानी सदा निर्लेप जैसे जल मह कमल अलेप ताप मह तपीसारो राज मह राजु जोग मह जोगी राज प्रकाश राजु प्रकाशी प्रकाश मह विच अपने मह अंदर जोग जुड़े हो जोगी हो के महाबसमाद निर्गुण प्रकाश मह विच तप करके तपीसारो तपियां दी ईश्वर राजे बन रहे तपीसारो हो जी ओ तपीसर अग नाल तपदे हन पर आप जी महाबसमाद प्रकाश रूप जपा जा महाबसमाद ब्रह्म जी च दगदे लाल लोहे वांग तपे हुए अजपा जाप सिमरन अनत चनकार लीन तपीसर हो जी गृहस्थ मह भोगी ठाकरो एको सवाई नार संया तउ असंख मंजो हाबे वधानिया अनसार हे परम पूजनीक वाहिगुरु सत्य सतगुरु श्री गुरु रामदास साहिब जी आप जी दे असंख असंख ही संया हन ज्ञान राव जब सेजे आवे ता नानक भोगो करेई अनुसार अपनी महात्मा रूपी सखियां दी सरदा रूपी सेजा ते जाके अपने जलीन करन रूपी गृहस्थ मह विच ब्रह्मा रस भोगन रूपी भोगी हो रहे हो जी अंग 582 त्याए त्याए भगत सुख पाया नानक ते सो पुरख का किने अंग तो न पाया परम पूजनी को तन गुरु गुर सतगुरु श्री गुरु नानक देव साहिब सचे सतगुरु वाहिगुरु महला पंजवां जी फरमाउंदे हन परम प्यारे भगत महापुरखा जी ने त्याता ध्यान ते दी त्रिकुटी मिट के वाहिगुरु जी नु त्याए त्या त्याए त्या के आत्म सुख ब्रह्मानंद पाया पौना कीता है जथा कबीर तू तू करता तू हुआ मुझ मह रहा न हूं जब आपा परका मेते गया जत देखो तत तू हर के दास हर त्याय दे कर प्रीतम स्यो ने हो त्या त्या के आत्मनंद सुख पा के ब्रह्म च लीन ता हो गए पर तेसो पुरख पूर्ण वाहिगुरु जी दा किने किसे ने पी आम तो नहीं पाया पौड़ी खंडा प्रथम साजे कै जिन सब सहसारु उपाया ब्रह्मा विष्णु भे साजे कुदरती दा खेलु रचाए बनाया सिंध पर्वत मेदनी बेनु थम्मा गगा ने रहाया सिरजे दानु देवते तन अंदर बादु रचाया तेही दुर्गा साजे कै दैंता दा नासु कराया तैथों ही बालू रामू लै
ਨਾਲ ਬਾਣਾ ਬਹਿ ਸੇ ਰੋਕ ਆਇਆ ਤੈਥੋਂ ਹੀ ਬਾਲੋ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਲੈ ਕਾਂਸੋ ਕੇਸੀ ਪਕੜੇ ਗਿਰਾਇਆ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਮੋਹਣੇ ਦੇਵਤੇ ਕਈ ਯੁਗ ਤਿਨੀ ਤਾਨੂੰ ਤਾਇਆ ਕਿਨੀ ਤੇਰਾ ਅੰਤੂ ਨ ਪਾਇਆ ਕਿਨੀ ਤੇਰਾ ਅੰਤੂ ਨ ਪਾਇਆ ਕਈ ਕੋਟੇ ਖਾਣੀ ਆਰੋ ਖੰਡ ਕਈ ਕੋਟੇ ਆਕਾਸ ਬ੍ਰਹਮੰਡ ਕਈ ਕੋਟੇ ਹੋਏ ਅਵਤਾਰ ਕਈ ਯੁਗ ਤੇ ਕੀਨੋ ਵਿਸਥਾਰ ਕਈ ਬਾਰ ਪਸਰਿਓ ਪਾਸਾਰ ਸਦਾ ਸਦਾ ਏਕੋ ਏਕੰਕਾਰ ਕਈ ਕੋਟੇ ਕੀਨੇ ਭਾਂਤੇ ਪ੍ਰਭਤੇ ਹੋਏ ਪ੍ਰਭ ਮਾਹੇ ਸਮਾਤੇ ਤਾ ਕਾ ਅੰਤੋ ਨ ਜਾਣ ਕੋਏ ਆਪੇ ਆਪੇ ਨਾਨਕ ਪ੍ਰਭੁ ਸੋਏ ਤਿਸ ਕਿਆ ਗੁਣਾ ਕਾ ਅੰਤੂ ਨ ਪਾਇਆ ਹੋ ਗਾਵਾ ਸਭ ਦੇ ਵਿਚਾਰੀ ਅੰਤੂ ਨ ਸਿਫਤੀ ਕਹਾਣੇ ਨ ਅੰਤੂ ਅੰਤੂ ਨ ਕਰਨੇ ਦੇਣੇ ਨ ਅੰਤੂ ਅੰਤੂ ਨ ਵੇਖਣੇ ਸੋਹਣੇ ਨੇ ਨ ਅੰਤੂ ਅੰਤੂ ਨ ਜਾਪੈ ਕਿਆ ਮਾਨੇ ਮੰਤੂ ਅੰਤੂ ਨ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰੂ ਅੰਤੂ ਨ ਜਾਪੈ ਪਰਵਾਰੂ ਅੰਤ ਕਾਰਾਣੇ ਕੇਥੇ ਬਿਲ ਲਾਹੇ ਤਾਂ ਕਿ ਅੰਤ ਨ ਪਾਏ ਜਾਹੇ ਇਹੋ ਅੰਤੂ ਨ ਜਾਣੈ ਕੋਏ ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਏ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬੂ ਉੱਚਾ ਥਾਓ ਉੱਚੇ ਉਪਰੇ ਉੱਚਾ ਨਾਓ ਇਹ ਵਡੂ ਉੱਚਾ ਹੋਵੇ ਕੋਏ ਤੇ ਸੋ ਉੱਚੇ ਕਹੋ ਜਾਣੈ ਸੋਏ ਜੇ ਵਡੂ ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਆਪੇ ਨਾਨਕ ਨਦੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ